وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يخرجوك أو يقتلوك فمكروا مكر الله والله خير الماكرين ويقول كذلك لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين حاضرين جمعة اور خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے دو آیتیں تلاوت کی ایک آیت میں یہ ہے کہ کافر چال چل رہے ہیں سازش کر رہے ہیں کس کے لیے آپ کو قتل کرنے کے لیے آپ کو قید کرنے کے لیے قتل کرنے کے لیے یا آپ کو نکالنے کے لیے مکے سے اللہ بھی اپنی تدبیر کرتا ہے اور اللہ ہی بہترین تدبیر کرنے والا ہے سورہ احزاب کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا اے لوگوں یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول نمونہ ہیں یہ نمونہ وہ اپنائے گا جس کا یقین ہے اللہ پر اور آخرت پر اور اللہ کو یاد کر کے زندگی گزارتا ہے یہ حدیث بھی پڑھ کر سنایا جو مسلم اور بخاری کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں کا کوئی بھی آدمی اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری محبت اللہ کے رسول کی محبت اس کے دل میں سب سے زیادہ نہ ہو جائے ماں باپ سے بھی بیوی بچوں سے بھی اور سارے لوگوں سے محرم کا مہینہ شروع بھی ہوا اور 12 تاریخ ہو بھی رہی ہے محرم کی لیکن محرم کے ذکر اور محرم کی یادیں ہمارے دلوں میں باقی ہیں اس مہینے میں کیا کیا ہوا بہت ساری باتیں ہوئی اور پہلی بات تو یہ ہے اسلامی سال جس کو ہجری سال بھی کہتے ہیں وہ نیا سال شروع ہوا 1440 پر 6-12 دن پہلے شروع ہوا اس کے متعلق چند باتیں سن لیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تقریباً 2.5 سال انہوں نے خلافت کیا کافروں کے ساتھ اور اسی طرح مانعین زکوٰۃ نہیں دینے والوں کے ساتھ اور جو لوگ کے اسلام چھوڑ کر اپنا دین بدل دیے ان سے لڑنے میں گزر گیا اس کے بعد حضرت عمر ابن فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنائے گئے بہت بڑی سلطنت ہو گئی روم کی سلطنت ختم ہو گئی ایران کی سلطنت ختم ہو گئی وہ اپنے زمانے میں روم کی سلطنت اور ایران کی سلطنت جس کو فارس کی سلطنت کہتے ہیں دو بڑی طاقتیں تھیں جیسے کہ چند سال پہلے امریکہ اور روس تھا ویسی طاقتیں تھیں اللہ کی مہربانی سے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو بھی فتح کر لیا ہر جگہ اپنے گورنر مقرر کیا
गवर्नरों को हिदायत देते थे कि साहब यह करो यह मत करो यह करो यह मत करो, खतूत भेजते थे। अब वो खतूत में तारीख नहीं होती थी। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला जो के कूफे के गवर्नर थे, वो आकर बोले अमीरुल मोमिनीन आप ख़त लिखते हैं, इसमें पहला ख़त कौन सा है, दूसरा ख़त कौन सा है, कभी रेफर करना चाहें देखना चाहें समझ में आता नहीं, इसलिए हमारी एक तारीख होना चाहिए, तारीख डालेंगे तो मालूम हो जाएगा। हजरत उमर इब्न खत्ताब ने कहा ठीक है जी, ये राय बहुत अच्छी है। लोगों को जमा किया, लोगों से पूछा कि देखो कौन सी तारीख हम लोग शुरू करें हमारे हिजरी साल की। कुछ लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल जब पैदा हुए तब से शुरू करेंगे, कुछ लोगों ने कहा नहीं अल्लाह के रसूल जब नबी बनाए गए तब से शुरू करेंगे तारीख, और कुछ लोगों ने कहा नहीं अल्लाह के रसूल का जब इंतकाल हुआ तब शुरू करेंगे। हजरत अली ने कहा नहीं, सबसे बड़ा इनकलाब इस्लामी तारीख में हिजरत है। हिजरत के बाद इस्लाम फैला। मक्के में 13 साल थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 100 कुछ आदमी मुसलमान हुए, 140 मुसलमान हुए 13 साल की कोशिश में। अल्लाह के रसूल जब हिजरत करके मदीने को तशरीफ लाए बहुत लोग मुसलमान हो गए, कबीले के कबीले मुसलमान हो गए। तो ये इंतहाई बेहतरीन मौका था हिजरत का, इसलिए हम हिजरत से तारीख शुरू करेंगे। हजरत उमर को यह राय पसंद आ गई और सब लोगों ने भी इसको पसंद किया, तो हिजरी तारीख का वहाँ से शुरू हुआ। उससे पहले लोगों में आपस में बात करें भाई तुम्हारा लड़का कब पैदा हुआ, वो हाथी वालों का किस्सा है ना, उससे 3 साल पहले पैदा हुआ। अच्छा भाई तुम्हारी शादी कब हुई, वो हाथी वालों का किस्सा है ना, 2 साल के बाद। हाथी वालों का किस्सा अरब में मशहूर था, उसी से हिसाब करते थे। अब्रहा बादशाह जो यमन का बादशाह था, यमन बहुत बड़ी सल्तनत थी, वो आदमी एक बुतखाना बनाया जिसको बोला काबा है, आइंदा से लोग यहीं आना हज करने के वास्ते, मक्के को नहीं जाना। लेकिन कोई उसकी बात नहीं माने, लोग सब काबे मक्के को जाते थे हज करने के लिए। उसने सोचा काबा है इसलिए नहीं आते ना, काबा को गिरा देंगे। तो पूरे लाव लश्कर के साथ यमन से आया, आके काबा गिराने के लिए कोशिश किया। अल्लाह ने छोटे छोटे परिंदों को अबाबिल परिंदों को भेजा, जितने आए थे एक कंकर उस पर गिरता वो भी सड़ जाता और उसका हाथी भी सड़ जाता, इतना ज़्यादा असर वाला वो कंकर था। वो वाकया अरब में बहुत मशहूर था, उसकी लंबी तफसीर थी, बहरहाल वो तारीफ चलती थी। तो अब हजरत उमर ने कहा नहीं जी हम लोग अब हिजरत से शुरू करेंगे। तो ये कब से शुरू करेंगे, हिजरत तो हुई रबीउल अव्वल में। अब रबीउल अव्वल पहला महीना क्या साल का नहीं, अरब के लोग मुहर्रम का महीना है ना, इसकी बड़ी इज्जत करते थे पहले से, इसलिए हम लोग मुहर्रम से शुरू करेंगे। तब से मुहर्रम की तारीख का आगाज हुआ। ये मुख्तसर तारीख है, हिजरी तारीख बोलते हैं इसको। हिजरत का मतलब है छोड़ देना। अल्लाह के रसूल भी सहाबे इकराम भी घर बार बीवी बच्चे वतन जायदाद माल दौलत सब कुछ छोड़ के मक्के में मदीने को चले गए। हिजरत का मतलब है छोड़ देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला यहिल्लु लिमुस्लिमिन अन यहजुर अखाहु फौक थलाथ, किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है अपने मुसलमान भाई से बातचीत छोड़ दे 3 दिन से ज़्यादा। कभी गुस्सा आया कभी लड़ाई होगी, ठीक 3 दिन में ठंडे हो जाओ अपने भाई से मिल लो। यहाँ क्या फरमाए आइया जो राखा हो फौका सला, 3 दिन से ज़्यादा किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है अपने भाई से बातचीत छोड़ दे, ताल्लुकात छोड़ दे।
हमें सहरियत को सोचना चाहिए कि हम भी ऐसा हैं। अगर आप में और आपके किसी मुसलमान भाई में लड़ाई झगड़ा है, बातचीत बंद है, आपको चाहिए कि सुलह कर लें, माफ़ कर दें, उनको माफ़ कर दें, या आप माफ़ी चाह लें, वरना तो आपकी नमाज रोज़ा सब लटकते रहते हैं, मर गए वैसे ही तो लटकते ही रह जाएंगे। उसी तरह बहनों को भी चाहिए, अगर अपने किसी बहन से लड़ाई है, झगड़ा है, उनको चाहिए कि आपका अब अपनी बहन से माफ़ी चाह के तलाफ़ी कर लें, माफ़ी तलाफ़ी करके अपने अमाल को अल्लाह के यहाँ भेजें, वरना तो कुछ भी नहीं होता। वैसे ही मर गए तो फिर तुम्हारे सारे अमाल लटकते ही रह जाएंगे। तो इसके अंदर क्या फरमाया अल्लाह के रसूल ने, 3 दिन से ज़्यादा जी बातचीत नहीं छोड़ना, ऐसे फरमाया। और उसी तरह अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अलमुस्लिमु मन सलिम अलमुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही वलमुहाजिरु मा हजरा मा नहल्लाहु अन्हु। मुसलमान वो है जो किसी मुसलमान को, किसी भाई को अपनी ज़बान से, अपने हाथ से तकलीफ़ ना पहुँचाए, वो मुसलमान है। किसी को गाली दे, किसी को मारे ना हक, नहीं जी तुम मुसलमान नहीं हो सकते। और मुहाजिर कौन है? वो आदमी जिसने के अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मना की हुई चीज़ों को, रोकी हुई चीज़ों को छोड़ दे। जैसे शराब नहीं पीना, मना है इस्लाम के अंदर, नहीं करना जी। इस तरह कितने गुनाह हैं, छोड़ दिया, वो मुहाजिर है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीने को तशरीफ़ ले गए। मक्के में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल काफिरों को समझाया, उसके बाद कोई ईमान लाने वाला नहीं। साहबे कराम को बड़ी तकलीफ़ हुई, तो अल्लाह के रसूल ने कहा, यहाँ से तुम चले जाओ हबशा को, एक मुल्क का नाम अफ्रीका में, जिसको अभी सीना भी कहते हैं, वहाँ चले जाओ जी। गए वहाँ, फिर उसके बाद खबर ये मालूम हुई कि साहब मक्के के लोग ठीक हो गए। वहाँ से सब लोग वापस आए, मालूम हुआ खबर गलत है। कुछ लोग तो फिर भी वापस चले गए और कुछ लोग मक्के में रह गए। अब अल्लाह के रसूल नहीं, अब जो लोग इस्लाम कबूल करते तकलीफ़ होती है, अल्लाह के रसूल बोलते चले जाओ जी मदीने को चले जाओ। मदीने वालों ने अल्लाह के रसूल से वादा किया था, आप आइए, आपको हम पनाह देंगे, आपकी मदद करेंगे, बीवी बच्चों से ज़्यादा आपकी हिफाजत करेंगे, ये उन्होंने गारंटी दी थी। तो अल्लाह के रसूल ने साहबा को भेजना शुरू किया, लेकिन अल्लाह के रसूल खुद नहीं गए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी नहीं गए। अल्लाह की इजाज़त चाहिए ना उनके लिए, तो अल्लाह के रसूल ने इजाज़त दी। अल्लाह के रसूल को कौन इजाज़त देंगे? अल्लाह इजाज़त देना नहीं दिया। यहाँ तक के मक्के वाले देखे कि मोहम्मद के साथी सब मदीने को जा रहे हैं, वहाँ उनकी हुकूमत बन जाएगी, फिर मदीने से आकर हम पर हमला करेंगे, इसलिए हमको चाहिए कुछ तदबीर करें। उनके एक पार्लियामेंट हाउस होती थी जिसको कहते दारुन नदवा, वहाँ बैठकर बड़े बड़े फैसले होते थे, जैसे यहाँ पार्लियामेंट है, असम्बली, वैसा। तो उसमें जमा हुए जी सब लोग, जमा हुए तो मशवरा किया आपस में। कुछ लोगों ने कहा ऐसा करें कि साहब इनको जो बस्ती से निकाल दे, चले जाएंगे, हिस्सा ख़त्म, कहीं जाकर बच जाएं। कहा नहीं, जहाँ भी ये जाएंगे, अपनी ज़बान उनकी ज़बान इतनी मीठी है और उनका कलाम इतना प्यारा है, वहाँ के सब लोग मुसलमान हो जाएंगे, सारे लोग आकर हमारे ऊपर हमला करेंगे, तो इसलिए जो है इनको मदीने मक्के से बाहर नहीं भेजना चाहिए। किसी ने कहा नहीं जी, उनको क़ैद कर ले, कोई बड़ा कुआं खोदे, कुछ भी उसके अंदर उतार दें, खाना पानी भेज दिया बस। कहा नहीं जी, उनके जो साथी हैं वो आके छुड़ा के ले जाएंगे, हमारी ताकत नहीं है। फिर अबू जहल ने कहा मेरा ख्याल यह है उनको कत्ल कर दे, हिस्सा ख़त्म। हाँ ये राय ठीक है। इबलीस भी वो पार्लियामेंट में था, उसने कहा बहुत अच्छी राय है ये, अब कौन कत्ल करे, जो भी कत्ल करेगा उसका बदले उसको कत्ल कर देंगे। तो अबू जहल ने कहा मक्के के जितने बड़े कबीले हैं
उनमें से एक एक नौजवान को तैयार किया जाए कि सारे लोग मोहम्मद के घर के तरह खड़े रहें। मोहम्मद जब सवेरे निकलते हैं सारे लोग मिलकर उनको कत्ल कर दें, ऐसा तजवीज़ किए और सबको तैयार भी कर दिए कि निकलेंगे तो इनको कत्ल कर देंगे। अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया आज रात आपके साथ ये होने वाला है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला के पास गए, कहा कि हमको हिजरत का हुक्म हो गया है। अल्लाह अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा अल्लाह के रसूल मैं भी आपके साथ आता हूँ ना अल्लाह के रसूल। कहा ठीक है जी तुम भी आओ मेरे साथ। इतना खुश हो गया हज़रत अबू बकर रोना आ गया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं आज तक मैं गम से तकलीफ़ से रोते हुए देखी थी, खुशी से रोते क्या, मैं अपने अब्बा को देखी अबू बकर को खुशी से रोने लगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा अल्लाह के रसूल मैं दो सवारी तैयार करके रखा हूँ, बेहतरीन ऊँट, एक आप एक मैं, ये दोनों ले लेंगे और उसमें सवारी करेंगे। अल्लाह के रसूल ने कहा ठीक है लेकिन कीमत ले लो। कहा नहीं अल्लाह के रसूल कीमत नहीं लेता। नहीं कीमत लेना पड़ेगा, कीमत लेना पड़ेगा। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापस आ गए। हज़रत अली से कहा अली मेरे बिस्तर पर तुम सो जाओ। अली रज़ियल्लाहु अन्हु कितने साल करे होंगे, 10-12 साल करे होंगे जी, छोटे रहे थे। कहा ठीक। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर ओढ़ के सो गए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के आखिरी हिस्से में निकले घर से। एक मुट्ठी कंकरी उठा के मिट्टी शाहतिल वजू पक्षे नाम सद्दा हमने आगे से पीछे से उनकी आँखों को अंधा कर दिया। मिट्टी पड़ी सब आँख बंद करने लगे और किसी में आया नींद आ गई सबको। थोड़ी देर के साथ सोए यहाँ तक कि सुबह हो गई, मोहम्मद नहीं निकले। वहाँ तो कहा लोगों ने क्या कर रहे हो तुम लोग। कहा मोहम्मद आएंगे तो कत्ल करेंगे। कहा के साहब क्या कर रहे हो, तुम्हारे सर में देखो कितनी मिट्टी है। अल्लाह के रसूल निकल कर चले गए सवेरे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के घर को। वहाँ से फौरन आप भी अबू बकर सिद्दीक़ भी दोनों आदमी निकल कर मक्के से एक गार सौर एक पहाड़ है मक्के में, सौर एक पहाड़ है उसमें एक गार है, गार सौर में जाके दोनों पनाह लिए। अब जाना था इनको मदीने की तरफ ना, काफिर बोल दिए अरे चले गए क्या दोनों, ऐलान कर दिए जो भी मोहम्मद को जिंदा या मुर्दा पकड़ कर लाएंगे 100 ऊँट देंगे इनाम में। 100 ऊँट कितनी बड़ी कीमत जी, अरब का सबसे बड़ा मक्के का सबसे बड़ा मालदार हो जाएगा ना। सब लोग तलाश करने लगे 100 ऊँट 100 ऊँट। इस तरह 3 दिन अल्लाह के रसूल गारे सौर में थे, मक्के वाले उनको तलाश करते थे। हजरत अली से पूछे कहाँ जी कहाँ गए मोहम्मद। कहा मुझे क्या मालूम, मैं नहीं जानता। तो अल्लाह के रसूल मदीने के रास्ते को नहीं गए इसलिए कि उनको मालूम था कि लोग तलाश करेंगे मदीने के रास्ते में, यमन के रास्ते की तरफ जाके फिर मदीने के रास्ते को आए। ऐसा रास्ता काट के आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला ने एक आदमी को तैयार करके रखा था, देखो रास्ता बताओ मदीने को जाने के लिए, आम रास्ता है ना वो नहीं, कोई दूसरा रास्ता बताओ। उनका नाम था अब्दुल्ला बिन उरैक़ लेकिन मुसलमान नहीं थे, वो काफिर थे, अमानतदार थे, किसी से कोई गलत बात नहीं बोलेंगे। कहा ठीक है। उनको पूरे रास्ते मालूम थे, गारे सौर में 3 दिन थे जी। तो वहाँ मक्के के लोग तलाश करते करते गारे सौर के पास भी पहुँच गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ ने देखा तो साहब पाँव नजर आते लोगों के। कहा अल्लाह के रसूल आ रहे आ गए। कहा कि ला तहज़न इन्नल्लाह माना, क्यों जो परेशान होते, अल्लाह हमारे साथ है ना, अल्लाह पर भरोसा रखो,
رہا تسلی میں. تو غار کے اندر جانے سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے رسول آپ ذرا باہر رہو, میں غار میں دیکھ کر آتا ہوں, ہو سکتا ہے کوئی لومڑی ہو, کوئی شیر ہو, کوئی کتا ہو یا کوئی سانپ ہو, تکلیف ہوگی نا, جا کے پورا غار سب تلاش کر کے دیکھ کے جہاں جہاں سوراخ تھا سب کو بند کیے, پتھر رکھے, فلاں کرے فلاں کرے, پھر کہا اللہ کے رسول آئیے. اللہ کے رسول کے اندر بلا کے لے گئے. اللہ کے رسول تھکے ہوئے تھے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ران پر پیر پاؤں رکھ کے سر رکھ کے آرام کیے. اس وقت ایسا ہوا, آگے اللہ کے رسول کا لا تحزن ان اللہ معنا, کیوں فکر کرتے جی, اللہ ہمارے ساتھ ہے, یہ پیارا جملہ بولے. نہیں تلاش کرے وہ لوگ, ان کو نہیں سمجھ میں آیا, تلاش کرتے کرتے گئے کچھ نہیں ہوا, مایوس ہو گئے. 3 دن کے بعد اللہ کے رسول بھی حضرت ابو بکر صدیق بھی اس غار سے نکلے. اس میں کیا ہوتا تھا, کھانے پینے, ہاں کھانے پینے کا بھی انتظام تھا. بکریاں جو تھیں وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے غلام بکریوں کو لے کر جاتے, جا کے دودھ رات میں پلا دیتے, آ جاتے. پھر اس کے بعد ایسا ہوتا کہ صاحب کھانا پینا, وہ حضرت اسماء ابو بکر صدیق کی بیٹی تھیں, وہ جو ہے اپنی اونی پھاڑ کے اس کپڑے میں کھانا باندھ کے لے جاتی. سوچئے اللہ کے رسول کو کیسی کیسی تکلیف ہوئی ہے یہ دین ہم تک پہنچانے کے لیے, ہم کو اس دین کی قدر نہیں ہے. اللہ کے رسول کی محبت, اللہ کے رسول کی عزت ہمارے دلوں میں اتنی نہیں ہے. حضرت ابو بکر صدیق اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں اللہ کے رسول کے لیے, لیکن ہم کتنے غافل ہیں دین سے, کتنے دور ہیں, ہم کو کچھ بھی اس کی فکر نہیں ہے. بہرحال وہ جو بکری جاتی نا وہ تو نشان رہتے, آدمی جانے کا نشان نہ ہو اس کو مٹا دیتے تھے, اسما مٹا دیتی تھیں. ایسا گزارے تھی, 3 دن کے بعد نکلے وہاں سے. نکل کے میں نے کہا یمن کی طرف جانا شروع کرے, اور یہ عبداللہ بن عریق جس سے بات کر رہے تھے, 3 دن کے بعد وہ آ گئے, دونوں اونٹنی لے کر آ گئے. وہاں سے سفر شروع ہوا اللہ کے رسول کا. اب اللہ کے رسول جا رہے ہیں مدینے کی طرف, وہاں تھوڑی دور کے بعد, بہت دور کے بعد ایک جگہ تھی, ایک چھوٹی بستی تھی, وہاں کا ایک سردار تھا جس کا نام تھا سراقہ بن مالک. وہ ایک کافر تھا, ایک بچی نے اس کو بتایا کہ سمندر کے کنارے سے 3 آدمی جا رہے تھے. میں دیکھی ایسا ایسا تھے. سراقہ نے کہا اچھا, کسی سے بولنا نہیں, ہاں فوراً اپنا گھوڑا, اپنی لڑکے سے کہا گھوڑا تیار رکھو. گھوڑا تیار کر دیے تو پھر وہ تیزی کے ساتھ گیا, قریب میں تھے کہ اس کے دونوں پیر گھوڑے کے زمین میں دھس گئے اور وہ گر پڑا. کسی طرح کوشش کر کے گھوڑے کو اٹھایا. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے رسول آ رہا ہے کوئی ہماری تلاش میں. اللہ کے رسول نے اللہم اکفنی اللہم اکفناہم بما شئت, اللہ تو ہی کافی ان کے شر سے بچانے کے لیے, تو ہم کو بچا. اللہ گھوڑا اٹھ گیا, پھر بیٹھا, پھر گیا, اور ایک مرتبہ گر گیا, اور اب زبردست دھس گیا. کہا اللہ کے رسول اب مجھے معلوم ہو گیا, محمد مجھے معلوم ہو گیا کہ اللہ کے سچے رسول ہیں, آپ دعا کر دیجئے میرا گھوڑا اٹھ جائے تاکہ میں چلے جاؤں. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے, تم کو جو ہے امان دیتے ہیں. دعا کیے, گھوڑا کھڑا ہو گیا. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا اچھا یہ کام کرو, میں تم کو یہ ایک شرط پر یہ لکھ کر دے دیتا ہوں, کوئی بھی پیچھے آئے گا نا بتا دینا نہیں نہیں میں جا کر دیکھ کر آیا, کوئی نہیں ہے وہاں, جانے والے کوئی نہیں ہے. کافی تھا نا وہ سراقہ اس کا نام تھا. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے, تم کو اور بھی ایک چیز دیتے ہیں. ابو بکر صدیق سے کہا کہ تم لکھو کسرا جو بادشاہ ہے فارس کا, ایران کا, جب وہ ملک فتح ہو جائے گا اس کے کنگن, سونے کے کنگن جو ہے نا ان کو ملیں گے سراقہ کو. کہا اللہ کے رسول فارس وہ فتح کریں گے کیا؟ ہاں جی, اللہ کے رسول نے فرمایا فتح ہوگا, تم کو کنگن ملیں.
वो कागज़ वैसे ही रखे थे। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में ईरान फतह हुआ, अल्लाह के हज़रत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल ने जिससे भी जो वादा किया है आके ले लो, ले जाके चिट्ठी दिए, उसमें लिखा हुआ था कंगन किसरा के इनको पहनाए जाए। मुसलमान हो गए, मुसलमान हो गए थे बाद में सुराखा बिन मालिक, उनके कंगन पहनाए गए बताने के लिए, सिर्फ सोने का कंगन तो पहनना हराम है ना। इतना चमकदार था, कितना यकीन हो गया उनको। फिर उसके बाद और आगे बढ़े, भूख प्यास से बहुत तकलीफ हो रही थी, एक औरत थी उम्मे माबत, बूढ़ी औरत थी, उसका छोटा घर नज़र आया। वो क्या करती थी, वो चर्चे रास्ते से आते जाते क्या भी उसके घर में होता तो खिलाती, पैसा वगैरह कुछ भी नहीं, जो भी खिलाती। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने जाकर उससे कहा तुम्हारे पास कुछ खाने पीने है का? कुछ भी नहीं है, बकरी है? नहीं, सब बकरियां चरने गई हैं। तुम्हारा घर वाला कहाँ है शोहर? वो बकरियों को लेकर गया। अरे तुम्हारे घर में कोई बकरी नहीं है, छोटा बकरी का बच्चा है, वो दूध वूध उसमें कुछ भी नहीं है, अभी वो बकरी गाभ भी नहीं हुई। का नहीं, तुम इजाज़त देती क्या उसमें से दूध निकाल ले? अरे अभी छोटी बकरी का बच्चा है, उससे कैसे दूध आएगा? नहीं तुम इजाज़त दो ना। कहा इजाज़त देती हूँ। अल्लाह के रसूल गए, धोया, दुआ पढ़े, उसके बाद का बर्तन लाओ, बर्तन ला के अल्लाह के रसूल धोए धोए दूध, और एक बर्तन लाओ और एक बर्तन लाओ, जितने बर्तन थे सब भर गए, तीन बर्तन चार बर्तन, अल्लाह के रसूल भी पिए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी पिए, वो औरत भी पी। अब उनके शौहर आए तो कहा के साहब कहाँ से दूध आया? कहा के साहब सबसे बड़ा जादूगर, वो आए और इस छोटी बकरी के बच्चे से इतना दूध निकाले और हमारे लिए तीन दिन के लिए दे कर गए हैं। अच्छा कैसे थे वो? कहा इतने खूबसूरत थे, ऊँचे भी नहीं और गिड्ढे भी नहीं, दरमियानी, उनका चेहरा चमकता हुआ था, मुस्कुराते तो उनके मुंह से मोती मालूम होते थे दांत, ऐसा सब लंबा बोली किस्सा हो। कहा ये मोहम्मद हैं, यही अल्लाह के रसूल हैं। इसे कहा फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े, वहाँ मदीने वालों को मालूम हो गया कि अल्लाह के रसूल मक्के मदीने को आ रहे हैं मक्के से। अब उस ज़माने में तो कोई बताने वाले नहीं कब आएंगे कब आएंगे। मदीने के सब लोग निकल के सुबह निकलते, जोहर तक इंतज़ार करते, औरतें बच्चे सब अच्छे कपड़े पहन के अल्लाह के रसूल के इस्तकबाल के वास्ते, असर तक जोहर तक हो जाता टाइम, फिर घर को चले जाते। गए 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 अल्लाह के रसूल यहाँ तक के ये लोग इंतज़ार करके घर को चले गए। एक यहूदी था वो अपने बाग को पानी दे रहा था। उस वक्त उसने देखा तीन आदमी आ रहे हैं, फौरन ऐलान किया ऊपर चढ़ के, बनू खैला महाजरीन और अंसार, सुनो जी तुम्हारे साहेब आ गए, देखो पूरे मदीने में ऐलान हो गया, सारे बच्चे बच्चियां औरत मर्द आके खड़े हो गए। जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए, मदीने को आ गए। ये हिजरत हुई कितनी तकलीफें अल्लाह के रसूल ने बर्दाश्त की आप ज़रा सोच कर देखिए। इसलिए इससे बड़ा वाकया इस्लामी तारीख में नहीं है। इसलिए हिजरी साल शुरू हुआ, हिजरत से ये काम शुरू हुआ। तो अल्लाह मक्के को कुछ लोग आए थे अल्लाह के रसूल को देखे, लेकिन पूरे लोगों को मालूम नहीं ना, 90-95% आदमी को मालूम नहीं कौन इसमें दोनों में अल्लाह के रसूल कोई इनो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक देखे, ओहो ये लोग समझ रहे हैं अल्लाह के रसूल को जैसे साया किए, अल्लाह के रसूल की इज्जत किए, तब समझ गए कि अल्लाह के रसूल यही हैं। इस तरह अल्लाह के रसूल खुबा को पहुँचे, वहाँ तीन दिन थे, फिर उसके बाद मदीने को गए, खुबा में जुमा भी क़ायम किया, आपने मस्जिद भी बनाई, फिर उसके बाद मदीने को गए। फिर उसका जो कुछ वाकया है वो भी लंबा वाकया है। मेरे भाइयों कहने का मकसद क्या है, यही है कि अल्लाह के रसूल की ज़ात और बात सबसे ज़्यादा हमको पसंद रहना,
बीवी बोलती सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं मानते जी, बाप बोलते सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं मानेंगे, वज़ीर बोलता नहीं मानेंगे। सबसे ज़्यादा मोहब्बत सुन्नत की, अल्लाह के रसूल की हमारे दिलों में होनी चाहिए, जब ही हम कामिल मुसलमान बन सकते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, हिजरत को याद रखिए और अल्लाह के रसूल की कुर्बानियों को याद रखिए। जान जी सिर्फ दो आदमी निकले मक्के से, अल्लाह के रसूल भी, हजरत अबू बकर सिद्दीक भी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कहीं थक जाते, हजरत अबू बकर सिद्दीक उठा कर ले जाते अल्लाह के रसूल को। वो कैसी ताकत थी अल्लाह को मालूम, कंधे पर उठा लेते जी, उठा के चलते। अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल 2 साल बड़े थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक 2 साल छोटे थे, उतना ही 2 साल 4 महीने का फर्क। बड़े अल्लाह के रसूल, छोटे हजरत अबू बकर सिद्दीक। इतनी कुर्बानी दिए जी हिजरत को, वहाँ जाके मदीने में बसे। सब को छोड़ कर गए ना अल्लाह के रसूल, बीवी को छोड़ कर गए, और साहब अपनी बेटियों को छोड़ कर गए, हजरत फातिमा को छोड़ कर गए, हजरत अली को छोड़ कर गए जो आपके चचा साहब भाई थे, इस तरह इतने लोगों को छोड़ कर गए अल्लाह के रसूल। हजरत अबू बकर सिद्दीक भी वैसे पूरा घर छोड़ कर गए। उनके वालिद अबू कुहाफा काफिर थे, नाबीना थे। कहा कि साहब अबू बकर चला गया, तुम लोग सब छोड़कर चला गया, क्या भी देकर नहीं गया? कहा नहीं, बहुत देकर गया। छोटी बच्चियां हजरत आयशा भी, हजरत अस्मा, जाके एक जगह कपड़ा उड़ा के बोले, देखो ठीक कर, देखो इसमें क्या क्या है। हाँ क्या है ये? सोना चांदी। हाँ जब तो परवाह नहीं। ऐसा अबू बकर सिद्दीक के वालिद काफिर थे, मक्का जब फतह हुआ तो उस दिन मुसलमान हुए। हमारी तारीख बड़ी शानदार है, लेकिन हमारे लिए इबरत इसी तारीख में है। इन वाक़ियात को हमको याद रखना चाहिए, जब चलकर हमारा इस्लाम कामिल होगा। हमने बाज लोगों को मैंने देखा हाथ में डोरी बांधे हुए, काली डोरी, हराम है जी, शिर्क है। जो काली डोरी हाथ में बांधते हैं, शिर्क है, बहुत बड़ा गुनाह है। उनकी नमाज भी कबूल नहीं होगी, उनका रोज़ा भी कबूल नहीं होगा। इसलिए फौरन उनको चाहिए अभी उस डोरी को काट दें। औरत हो, मर्द हो, कोई भी हो, डोरी को काट दें तो उनकी जुमे की नमाज कबूल होगी, वरना उनकी जुमे की नमाज भी कबूल नहीं होगी। दूसरी बात यह है, जब आदमी खतीब मिंबर पर बैठ जाता है, उसके बाद जितने लोग आते हैं नमाज के लिए, उनको नहीं है नमाज, नहीं है नमाज है, लेकिन रजिस्टर में उनका नाम नहीं है। मेरे भाइयों, जुमे का एक दिन हफ्ते में एक दिन आता, उस दिन भी जल्दी नहीं आ सकते नमाज को, खुतबा शुरू होने से पहले नहीं आ सकते। तुम्हारा नाम जो लोग के देर से आए, उनका एक नाम भी अल्लाह के रजिस्टर में नहीं है। क़यामत में बोलेंगे जुमा पढ़े, हाँ पढ़ा ना, कहाँ है तुम्हारा नाम? फरिश्ते सबका नाम लिखते हैं। इससे पहले भी मैंने कहा है, जुमे के दिन जल्द से जल्द मस्जिद को आइए, खुतबा शुरू होने से 1/4 घंटा पहले, 20 मिनट पहले, आधा घंटा पहले, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सवाब मिले आपको और रजिस्टर में आपका नाम भी हो। इसकी कोशिश कीजिए, इंशाल्लाह आपको अजर भी मिलेगा और उसके साथ आपकी हाजिरी भी होगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको दीन की बातों को समझने की तौफीक दे, उस पर अमल करने की तौफीक दे, शिर्क के कामों से बचाए और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत अल्लाह ताला हमारे दिलों में सबसे ज़्यादा कर दे। बीवी बच्चों से, माँ बाप से, दुनिया के सारे लोगों से अल्लाह के रसूल हमको महबूब बन जाए, ये हमारी तमन्ना और दुआ है। अल्लाह कबूल करे। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरू इन्नहू अल गफूरुर रहीम।